अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह आज कश्मीरी राह के 2 कवर्ड बच्चे ये देखें, ये आज हमारे होम डिलीवरी जा रहे हैं लाहौर के अंदर ही। तो बच्चों का साइज़ आप चेक करें, बच्चों की हेल्थ चेक करें। माशाल्लाह इनके लाल पर जो हैं ये भी शो होने लग गए हैं। ये देखें, बच्चों को हैंड फीड की फुल आदत है, ख़ुद फीड मांगते हैं। तो इस तरह के मज़ीद बच्चे लेने के लिए रब्ता कर सकते हैं। हमारा रब्ता नंबर नोट करें 0324 464950। हमारी लोकेशन लाहौर सदर बाज़ार। अक्सर भाई कॉल करके कहते हैं कि भाई इस तरह का बच्चा 5-5 हज़ार रुपये में मिल रहा है, तो भाई वो सब झूठ है। इस तरह का बच्चा 5 हज़ार में आपको कभी भी नहीं मिलता। कश्मीरी राह का बच्चा आपको 5 हज़ार की रेंज में कभी भी नहीं मिलता। तो इस तरह के फ़्रॉड से बचें और दूसरों को भी बचाएं। अल्लाह हाफ़िज़।